ਸੁੱਕੀ ਖਾਂਸੀ ਤੇ मैं हमेशा ही अलग-अलग आप जी नूं प्रोटोकॉल दिंदा आया हाँ। अज एक होर नोट कर लो, जे सुक्की खांसी है बहुत ज़्यादा है तो परेशान ना होयो, हल्दी का एक टुकड़ा लवो, उसनूं गैस के उपर हल्दी नूं भुन लो, फिर उस टुकड़े नूं शहद दे विच पा दो, रात नूं सौण वेले हल्दी का टुकड़ा चूसना शुरू करो और थोड़े दिन इस तरह करने दे नाल बहुत फायदा होएगा। और जे हल्दी आप जी कोल नहीं है तो अदरक का टुकड़ा भी बहुत अच्छा काम करता है। अदरक के टुकड़े नूं भी गैस के उपर सेक के चूसन दे नाल आप जी की खांसी ठीक हुंदी है। देखो वरत के।